बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब जी। तो सर्दियाँ शुरू हो चुकियां ने और ਉਹਦੀ वजह तो नज़ला जुकाम खांसी ਦਾ हर ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਸਲਾ ਬਣਿਆ और ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੀ बहुत ही ਵਧੀਆ जी ਰੈਮੇਡੀ। तो चलो ਰੈਮੇਡੀ ਨੂੰ बनाना स्टार्ट करने ਆ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहला मैं एक देगचे च पावांगी 1.5 लीटर पानी। पानी पाने तो बाद मैं ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂਗੀ ਅੱਧਾ ਚਮਚ अदरक ਕੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ। अदरक पाने तो बाद मैं ਇਹਦੇ पावांगी सब्ज़ इलायचियाँ 3 ਤੋਂ 4 उन्होंने उत्तों खोल के फिर मैं पावांगी। और उसके बाद मैं ਇਹਦੇ पावांगी अजवाइन आधा चम्मच। अजवाइन गले वास्ते बहुत ही चंगी होंदी है। और उसके बाद मैं पावांगी सौंफ 1 चुटकी। सौंफ बहुत ज़्यादा नहीं पानी क्योंकि सौंफ खुश्क होंदी है, इसलिए मैं सिर्फ 1 चुटकी पाई है सौंफ। और हुण मैं ਇਹਦੇ पाए ने लौंग 3। और हुण मैं ਇਹਦੇ पाई है दालचीनी, ਉਹਦਾ एक छोटा जिन्ना टुकड़ा है अद्धे इंच के बराबर। सब चीज़ां पाने तो बाद मैं ਇਹਦੇ पावांगी गुड़ तकरीबन 4 चम्मच क्योंकि मैं 4 कप कावा बना रही हाँ, तो मैं ਇਹਦੇ 4 चम्मच ही गुड़ पावांगी। सब चीज़ां पाने तो बाद मैं इन्हूं पकावांगी मट्ठी अग ते 1 घंटे वास्ते। कावे नूं पकदियां 1 घंटा हो चुकिया है जी वीवर्स। ते कावा साडा तैयार हो चुकिया है। हुण मैं अग बंद कर देवांगी। तुहानूं मैं कप च निकाल के दिखानी हाँ जी वीवर्स। तो तुसीं देख सकते हो कावे का कितना अच्छा कलर आया क्योंकि जिन्ना ज़्यादा इन्हूं पकाओ उन्ना ही अच्छा इहदा कलर ते इहदा असर निकलता है। इहदे विच जिहड़ा मैं गुड़ डालिया उहदी वजह तो यह कावा बिल्कुल भी कड़वा नहीं रहा। सर्दियों च इस कावे नूं दिन च 1 दफ़ा लाजमी पीओ क्योंकि इहदे नाल नज़ला जुकाम खांसी बिल्कुल ठीक हो जाता है। उम्मीद करनी हाँ कि तुहानूं मेरी अज दी वीडियो चंगी लगी होगी। कमेंट करके लाजमी दस्सिओ अगर वीडियो चंगी लगी है तो लाइक करो, शेयर करो और अगर पहली बार वेख रहे हो तो चैनल नूं सबसक्राइब करो। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।